अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, अब मैं आपको दिखाता हूँ तुर्की प्लस पाकिस्तान के मुकाबला। इसमें ये दोनों तुर्की के और ये दोनों पाकिस्तान के। अब मैं आपको ये सबसे पहले दिखाता हूँ। ये है ना, ये पाकिस्तान के है, ये अच्छी क्वालिटी का है। इसमें मैं आपको दिखाता हूँ ये जो इसकी नाक है ना, ये दबाते हैं और ये खुल जाता है। अब मैं आपको दिखाता हूँ इसका जादू। ये देखिए, ये देखिए, इस तरह घूमता भी है। ये देखिए, अब मैं आपको तेज करके दिखाऊँ। अब ये है पाकिस्तान का और ये दूसरा, ये जहाज है तुर्की का। ये तुर्की का जहाज है, बहुत अच्छी क्वालिटी का। इसका नीचे जो टायर दबाते हैं ना, तो ये इसकी लाइट ऑन हो जाती है। ये भी अच्छी है। अब मैं आपको दिखाता हूँ ये हेलीकॉप्टर। ये हेलीकॉप्टर ग्रीन कलर का, ये भी पाकिस्तान का है। इसकी थोड़ी सी एक हल्की क्वालिटी अच्छी नहीं है। इसकी जो ये है ना, ये दबाते तो ये इसकी बहुत स्लो है। इसकी आवाज भी गंदी गंदी आती है। अब इसके यहाँ में एक लाइट भी लगती है, लेकिन वो लाइट टूट गई। और ये यहाँ पे इसकी ये थोड़ी सी अच्छी क्वालिटी है, लेकिन अच्छी है थोड़ी सी। अब मैं आपको दिखाता हूँ ये है तुर्की का जहाज। इसका ये पंखे भी चलता है, पंखा भी चलता है, और इसके जो टायर है बहुत ज्यादा स्मूथ है। ये ऐसे चलता है, ये ऐसे चलता है। इसके यहाँ के टायर देखो ज्यादा अच्छा, लेकिन ये इसकी क्वालिटी मुझे इस हेलीकॉप्टर से ज्यादा अच्छी लगती है। अब मैं आपको दिखाता हूँ मोटरसाइकिल, एक पाकिस्तान का और एक। अब सबसे पहले मैं आपको ये पाकिस्तान का है। वैसे पाकिस्तान में तो अच्छी बाइक होगी, लेकिन मेरे पास ये वाली बाइक है, इसलिए मैं ये भी अच्छी है। इसकी क्वालिटी मुझे ज्यादा अच्छी नहीं लग रही। इसकी प्लास्टिक जो है ना, वो थोड़ी सी हल्की है, ये जल्दी टूट सकती है। और अब मैं आपको तुर्की के वो पाकिस्तान का नहीं है। इसका जो है ना, ये क्या कहते हैं, इसका टायर ये भी बहुत अच्छे है। इसके नीचे स्टैंड भी है और इसके